नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपका अपना चैनल A to Z रिपेयरिंग में। दोस्तों ये एक मोबाइल आया हुआ है मेरे पास रिपेयरिंग के लिए, जो कि डेड है। ये नोकिया 100 मॉडल है। तो सबसे पहले तो इसमें हम बैटरी चेक करेंगे कि इसका बैटरी जो है चार्ज है कि नहीं। तो अभी मैं ऑन करके दिखा दे रहा हूँ मोबाइल को, देख सकते हैं ऑन नहीं है। तो अब चलिए इसका बैटरी चेक कर लेते हैं। तो बैटरी को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को 20 वोल्ट DC रेंज में सेट करना है। तो देख सकते हैं बैटरी जो है फुल चार्ज है, 4.06 वोल्ट आ रहा है। तो ये बैटरी से मोबाइल ऑन हो जाना चाहिए। अगर मोबाइल सही रहेगा तो नहीं ऑन हो रहा है। तो अभी इसका शॉर्टिंग को चेक करना है। तो शॉर्टिंग को चेक करने के लिए मीटर को यहाँ पे कंटिन्यूटी रेंज में सेट करना है। और यहाँ बैटरी टिप्स पे जो है, यानी कि जो बैटरी कनेक्टर होता है, यहाँ पे इसका कंटिन्यूटी चेक करना है कि कहीं शॉर्टिंग वगैरह तो नहीं है। तो देखिए शॉर्टिंग भी नहीं है। शॉर्टिंग रहता तो दोनों साइड से जो कुछ ना कुछ जो है कंटिन्यूटी मिलता मीटर पे। तो आप देख सकते हैं कि एक तरफ से जो है कंटिन्यूटी बता रहा है और एक तरफ से कंटिन्यूटी कुछ भी नहीं बता रहा है। तो चलिए इसको हम खोल के देख लेते हैं क्या दिक्कत है। तो दोस्तों कोई भी मोबाइल यदि आपके पास डेड कंडीशन में रिपेयरिंग के लिए आता है, तो सबसे पहले आप मोबाइल का सर्वे करेंगे, जिसमें आपको देखना है कि कहीं से कोई सामान जला हुआ तो नहीं नज़र आ रहा है, और दूसरी में कि वाटर डैमेज तो नहीं है। तो दोस्तों जो वाटर डैमेज रहेगा तो बोर्ड में जो वाइट जो है फंगस बन जाता है। तो इसमें देख सकते हैं, मैं कैमरे को जूम करके दिखा रहा हूँ, इसमें यहाँ पे जो है नेटवर्क का इसी के बगल में जो है फंगस लगा हुआ है। देख सकते हैं यहाँ पे पूरा वाइट जो है कैपेसिटर पर जो है फंगस लगा हुआ है। तो ये मुझे वाटर डैमेज लग रहा है। तो यहाँ का जो जाली है इसको भी थोड़ा सा खोल के देख लेते हैं कि इसके अंदर भी जो है फंगस लगा हुआ है क्या, क्योंकि पावर ऐसी जो होता है वो इसी के अंदर होता है। तो देख सकते हैं इधर भी पूरा फंगस लगा हुआ है। तो अभी क्या करेंगे, इसको सबसे पहले वॉश करेंगे और वॉश करने के बाद में देखते हैं क्या रिस्पॉन्स होता है। और इधर भी देख लेते हैं इधर क्या कंडीशन है। तो इधर फ्रेश लग रहा है, तो इसको भी रहने देते हैं। पूरा बोर्ड को अच्छी तरह से वॉश करना है और हल्का सा जो है हॉट देना है बोर्ड में, ताकि इसका जो नमी है पेट्रोल का वो ड्राई हो जाए, सूख जाए। ज़्यादा हीट नहीं देना है। तो अब दोबारा से जो मोबाइल को चालू करके देखते हैं मोबाइल ऑन हो रहा है कि नहीं। तो दोस्तों मोबाइल को चालू करने पर मोबाइल अब जो है चालू हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे ग्राफिक्स आ रहा है, नोकिया लिखा हुआ नज़र आ रहा है मुझे, शायद आपको दिख रहा होगा कि नहीं। और इसमें लाइट का प्रॉब्लम है। तो पहले जो है मोबाइल नहीं चालू हो रहा था, मैं अच्छी तरह से देख चुका था, पर अभी जो है वॉश करने के बाद में मोबाइल ऑन हो रहा है, बट डिस्प्ले पे लाइट नहीं आ रहा है। तो चलिए देखते हैं कि डिस्प्ले का लाइट को कैसे रिपेयर करना है। तो इसका डिस्प्ले को खोलने के लिए यहाँ पे हल्का सा पेस्ट लगा के हॉट करके जो है ये डिस्प्ले को ऊपर खींच लेना है, जैसा कि मैं अभी दिखा दे रहा हूँ। तो हॉट देने के बाद में डिस्प्ले को इस तरह से खींचेंगे तो ये आसानी से खुल जाएगा, देख सकते हैं। और यदि यहाँ पे हॉट नहीं देंगे और खींचेंगे तो ये डिस्प्ले का जो पत्ता है वो कट जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से आपको डिस्प्ले को, दोस्तों LCD को खोलने के बाद में यहाँ अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। और साफ़ करने के बाद में यहाँ पे इधर से गिनेंगे तो 2 और 3 नंबर जो होता है वो LED के लिए होता है।
यानी कि ये डिस्प्ले में जो LED लगा हुआ होता है उसके लिए यहाँ पे 2 और 3 नंबर पिन होता है। तो चलिए यहाँ पे देखते हैं 2 नंबर और 3 नंबर पिन पे जो है कंटिन्यूटी हमारा मिल रहा है कि नहीं। तो मीटर को हम कंटिन्यूटी रेंज में सेट करेंगे और मीटर का एक प्रोड को ग्राउंड पे कहीं भी लगा लेना है। तो चलिए यहाँ पे मैं लगा लेता हूँ और इधर से दूसरा नंबर पिन पे 1 नंबर पिन जो होता है वो ग्राउंड होता है, ठीक है। तो यहाँ पे देख सकते हैं बीप मिल रहा है 1 नंबर पिन पे और 2 नंबर पिन पे जो है कुछ भी कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है, देख सकते हैं। देख सकते हैं 2 नंबर पिन पे कोई कंटिन्यूटी नहीं मिल रहा है और 3 नंबर पिन पे जो है यहाँ पे 84 पॉइंट जो है रीडिंग मिल रहा है। तो 2 नंबर पिन जो है वो कटा हुआ है। तो ये 2 नंबर पिन कहाँ से आया हुआ है, तो हो सकता है कि यहाँ से भी कटा हुआ हो सकता है ये दूसरा नंबर, पर देखने से नहीं लग रहा है कि यहाँ से कटा हुआ है, तो इधर से ही होगा। तो आपको चेक कर लेना है। यहाँ पे थोड़ा सा ये प्रिंट इधर आया हुआ है, तो यहाँ पे ब्लेड से स्क्रैच करके आपको यहाँ से यहाँ का कंटिन्यूटी चेक करना है। तो इतना मुझे कॉन्फिडेंस है कि यहाँ से कटा हुआ नहीं, क्योंकि साफ साफ दिख रहा है कि यहाँ जो है ट्रैक जो है ये ट्रैक जो है कटा हुआ नहीं है। तो इधर देखेंगे तो इधर चेक करने के लिए क्या करेंगे, यहाँ पे 1-2 नंबर पिन पे आपको जम्फर कर लेना है, ठीक है। और यहाँ पे जम्फर करने के बाद में मीटर का एक प्रोड लगा करके जो है, तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं इधर से दूसरा नंबर ट्रैक पे एक जम्फर मैं लगाया हूँ और ये जम्फर का इधर ओपन है ताकि अच्छा तरह से जो है ट्रेसिंग हो सके। तो अभी जो है इसका ट्रेसिंग करना है। तो इसका ट्रेसिंग करने के लिए क्या करना है, मीटर का एक प्रोड को यहाँ पे ये जम्फर पे लगाना है इस तरह से, और देखना है कि ये ट्रैक कहाँ पे आया हुआ है। तो यहाँ पे मैं दिखाना चाहता हूँ कि यहाँ पे 3 जो टिप्स है, यही तीनों टिप्स में से 2 टिप्स जो है कोई रहता है डिस्प्ले लाइट के लिए। तो अभी बारी बारी से देखते हैं, वो तो कंफर्म मुझे याद नहीं है। तो देख सकते हैं 2 नंबर ट्रैक यहाँ आया हुआ है, ठीक है। तो ये वाला जो प्रिंट है यहाँ पे जो है कंटिन्यूटी यहाँ से ये LED के कोई 1 नंबर पिन से आता है। तो देख लेते हैं कि कौन सा पिन से आता है, ये मुझे पता है। तो देखिए यहाँ से आ रहा है। अगर ये ट्रैक कटा हुआ रहेगा, यहाँ से यहाँ के बीच में ट्रैक कटा हुआ रहेगा तो भी लाइट जो है नहीं जलेगा। तो यहाँ से यहाँ तक जो है ट्रैक सही है, पर जो है अभी भी यहाँ पे जो सप्लाई है वो नहीं आ रहा है। तो इसके लिए क्या करेंगे, यहाँ पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस है, देख सकते हैं। मैं कैमरे को जूम करके दिखाता हूँ। यहाँ पे एक छोटा सा रेजिस्टेंस है। तो ये रेजिस्टेंस का इस वाले लेग से ये LED का इस वाले लेग में जम्फर लगा देना है। तो ये जम्फर लगाने से 100% जो है वो इसका लाइट जो है ग्लो हो जाएगा। तो अभी मैं चलिए यहाँ पे जम्फर लगा के दिखाता हूँ आप लोगों को। तो आप लोगों से मेरा रिक्वेस्ट है कि यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक करें। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर लें, ताकि इस तरह का इंफॉर्मेटिव वीडियो जब भी मैं बनाऊं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों तक मिले सबसे पहले। तो चलिए देखते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है ये जम्फर लगाने के बाद में यहाँ डिस्प्ले पे लाइट आ चुका है, बैटरी हिल गया है, बंद हो गया। देखिए लाइट जो है आ रहा है, देख सकते हैं, देख सकते हैं। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। और दोस्तों मेरा आप लोगों से एक छोटा सा और रिक्वेस्ट है कि यदि अभी तक हमारे भृगुनाथ व्लॉग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। वहाँ मैं व्लॉग का वीडियो अपलोड करता हूँ। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।